जैसा कि अभी गवर्नमेंट्स का रूल है सब ग्रीन क्रैकर्स यूज़ करना है। तो हमारे पास सब तरह का है, छोटे बच्चों के लिए से लेके बड़े जो अडल्ट हैं या फिर जो यंगस्टर्स हैं उनके लिए भी, और सब ग्रीन आइटम्स है। अच्छा, कुछ आइटम हम बताइए कुछ। जैसे कि आपका ग्राउंड चक्री हो गया, हाँ, ये वाला रिसाइकिल व्हील जो कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन 2 बार घूम सकता है। हाँ, ये आ गया विज व्हील जो हाँ। कि साउंड करेगा घूमते वक्त। और ये आएगा ये प्लास्टिक वाला, प्लास्टिक कैप रोल बोलते हैं इसको। हाँ। ये सबसे तेज जो चक्री बोलते हैं इसी को ही बोलते हैं।